तो हम तो कहते हैं कि आज अभी भी हमारी बहनें जो है सरकार के लिए बंधुआ मजदूर ही और मंत्री वो क्या कह रही है, वो है आप लोगों के साथ? नहीं, कैसे मान लूं उन्हें साथ? उन्हें ये तक पता नहीं है कि हम कितने देर काम कर रहे हैं। उन्होंने तो अपने बयान में दिया है कि हम 1 घंटा काम कर रहे हैं। आप बताइए, जब 1 घंटा हम काम कर रहे हैं, हम तो आदेशानुसार 4 घंटे। जब आप महिलाओं की बात करती हैं, महिला सशक्त बनाने की बात करती है, तो क्या यही महिला सशक्तिकरण है कि एक महिलाओं से आप 8 घंटा काम लीजिए और उसके बाद आप मजदूरी के नाम पर उसे 200 रुपए दैनिक मजदूरी दीजिए? कि मोदी जी आप डिजिटल इंडिया की बात करते हैं और आंगनबाड़ी को भी आपने डिजिटल बनाया। हम लोग से डिजिटल काम लिया जा रहा है। हम लोग जितने भी काम करते हैं उसे डिजिटल यानी ऑनलाइन उस काम को हम दिखा रहे हैं, अपडेट करती है, नेट पे लोड करते हैं। हमारे सारे काम डिजिटल होते हैं, तो फिर हमें डिजिटल मानदेय क्यों नहीं? क्यों हमें 4,500 5,500 रुपए पर रखे हुए हैं, जबकि आज एक दैनिक मजदूर की भी दैनिक मजदूरी जो है सो 500 रुपए के आसपास है। तो हमें क्यों नहीं? जब हम यहाँ धरना प्रदर्शन के लिए आकर चेतावनी देना चाहते हैं और मोदी जी से रिक्वेस्ट भी करना चाहते हैं, वे हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी हैं, हम उन्हें गाली देने नहीं आए हैं, हम उनसे रिक्वेस्ट करने आए हैं धरना प्रदर्शन के माध्यम से कि मोदी जी अगर आप डिजिटल इंडिया की सही में बात करते हैं, अगर महिला सशक्तिकरण का सही में बात करते हैं, तो आप दिखाइए, क्योंकि ये संगठन ही महिलाओं की है। इस प्रकार काम करने वाली हर लोग महिला हैं, चाहे हेल्पर हो या सेविका हो या फिर सीडीपीओ हो या एएस हो, विभाग के निरीक्षण करने वाले भी महिला हैं। तो आप इस तरह से क्यों कर रहे हैं? क्यों हम महिलाओं का शोषण हो रहा है? अंग्रेजों के शासन में तो कहा जाता था कि हमारा शोषण हो रहा है, हम लोग को बंधुआ मजदूर की तरह रखा जा रहा है। आंगनबाड़ी कर्मचारियों को जो मानदेय के रूप में हाँ, ये लेटर है, आज भी मेरे पास है, जो है आप देख सकते हैं इसको। पहले 3,000 था और जो 24 सितंबर 2018 को मैं धरना दिया तो उन्होंने अक्टूबर में बढ़ाया था, जो 8 अक्टूबर का जो मिनिस्ट्री का लेटर। नहीं, मैं तो डिमांड करता हूँ, जो है उस समय 18,000 का किया था, 18 में 25,000 का, क्योंकि 24 सरकार जिसे चाहे जो सबसे बड़ी चीज़ यह है कि सरकार किसी भी राज्य की गवर्नमेंट हो, राज्य सरकार भी इस पर विशेष रूप से ध्यान दे। और मेन जो है सेंट्रल गवर्नमेंट का जो कुपोषण 75 से विभाग चलाया गया है, तो कुपोषण मिटाने के लिए आज आंगनबाड़ी कर्मचारी पल्स पोलियो, जो पोलियो होता था बच्चों को, महिलाओं को, सबको होता था, उसको हमारी आंगनबाड़ी लग के राष्ट्रीय स्तर पर पूरे जड़ से मिटाती जो है आज पल्स पोलियो में। तो जिस काम में भी लगाया जाता 100% कर्मचारी के धंधे की मांग बहुत पुरानी है, उस पर क्या? देखिए, राष्ट्रीय कर्मचारी का तो हक बनता है। जैसे आप 5 घंटा केंद्र चलाती हैं, इसके बाद आप जोड़ लीजिए गृह भ्रमण, तमाम मतलब इतने राष्ट्रीय स्तर का जितना भी टीकाकरण से लेकर मतलब हर एक काम जो भविष्य होते हैं देश के बच्चे, उनको स्वास्थ्य शिक्षा सबसे जो है कि जुड़ी हुई है। तो इस तरह से जो है कि नहीं चलेगा। और एक चीज़ और कहना चाहते हैं, कई राज्यों में 62 वर्ष पर, कई राज्यों में 65 साल पर रिटायरमेंट होने पर आंगनबाड़ी कर्मचारियों को 1 रुपया नहीं दिया जाता है। खाली अब तक जो है 65 साल रिटायरमेंट पर पश्चिम बंगाल सरकार ने 3 लाख रुपए जो आंगनबाड़ी को दिया, बाकी और किसी राज्य में अभी तक लागू नहीं हुआ कि जो आंगनबाड़ी रिटायर हों उनको दिया जाए। तो हमारी मांग है कि रिटायरमेंट आंगनबाड़ी कर्मचारी जो 62 साल पर रिटायर कर रहे हैं, उनको 10 लाख जो है कि कम से कम रिटायरमेंटिंग दिया जाए और उनके भविष्य निधि के लिए उनको पेंशन दिया जाए, ताकि उनके बच्चों का, परिवार का भरण पोषण हो। तो संदेश देना चाहेंगे आप सरकार को और जो लोग आपको निर्देश दे रहे हैं? देखिए, मैं देखने वाले अपने सभी भारत के सभी सम्मानित नागरिक और अपने जो है कि आंगनबाड़ी परिवार को और जो है जो भी हमारे सम्मानित महिलाएं लोग हैं, देश के जितने भी नागरिक को मैं यही कहूँगा आपके चैनल के माध्यम से कि आने वाले समय में हमारे आंगनबाड़ी कर्मचारियों का जहाँ भी रहे, जिस गांव में रहे, जिस कस्बे में रहे, जिस वार्ड में रहे, जिस शहर में रहे, आप जो है पूरी इनकी मदद करिए, क्योंकि सबसे बड़ा जो है उत्पीड़न अगर हो रहा है तो आंगनबाड़ी का पूरे देश में हो रहा है। सबसे निचले पायदान पर हमारी आंगनबाड़ी